और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के मालिक रंगनाथन गिरफ्तार कर लिया गया है। इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। चेन्नई पुलिस ने कंपनी मालिक को गिरफ्तार किया है। तो बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं कि कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप से कई लोगों की मौत के मामला सामने आए, कई बच्चों की मौत हो गई है और जिसके बाद कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के मालिक रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया गया है। बीते दिनों कई खामियां इस सिरप में सामने आई थी, कई बच्चों की मौत हुई थी, छिंदवाड़ा हो या फिर अन्य जगह पर भी कई मौत के मामले सामने आए थे, जिसके बाद ये बड़ा एक्शन लिया गया है और इसके मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप के बाद कई बच्चों की मौत हो चुकी थी, करीब 350 खामियां इस सिरप में सामने आई थी।